बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। ये गाड़ी जो है भाई लेके आए हमारे पास, कह रहे थे कि यार भाई इसमें से एक ऐसी आवाज़ आती है गाड़ी ड्राइव करते हुए कि वो आवाज़ जो है वो डायरेक्ट दिमाग को पड़ती है। इसलिए जो है वो भाई ने इसके सलेंसर का भी काम करवाया है कि यार सलेंसर शायद कहीं से थोड़ा सा लीक था। गाड़ी का एयर क्लीनर जो बॉक्स होता है वो भी उन्होंने रिपेयर करवाया है कि शायद वो कहीं से हवा लेता था, लेकिन ये आवाज़ गाड़ी के अंदर से नहीं जा रही। तो चेक करके बताएं कि यार इसके अंदर जो है वो किस चीज़ की आवाज़ है। तो वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। तो इस आवाज़ को चेक करने के लिए जो है वो जनाब हमने गाड़ी के जैक लगा लिया है राइट साइड पे। इसके दोनों व्हील हम ऊपर उठाएंगे, ज़मीन से जो है वो ऊपर उठा लेने हमने इस तरीके से, आगे वाला भी और पीछे वाला भी। देखें दोनों व्हील जो हैं वो ज़मीन से ऊपर आ गए हैं। तो अब हमने करना ये कि गाड़ी की हैंड ब्रेक हमने लगा ली है, गाड़ी को कर लिया स्टार्ट। इसका क्लच दबा के हम इस गाड़ी का चौथा गियर लगाएंगे। ठीक है जी, ये देखिए चौथा गियर लगा लिया, राइट फ्रंट वाला हमने व्हील उठा लिया है और क्लच छोड़ रहे हैं। गाड़ी को जो देखें हम चला रहे हैं 20, 30, 40 की स्पीड पे जा रही है। तो गाड़ी के अंदर से ये देखें एक गूंज की आवाज़ आपको सुनाई दे रही होगी। ठीक है, जैसे जैसे स्पीड ऊपर जा रही है 30, 40, 50 की तरफ, एक रगड़ की गूंज की आवाज़ आ रही है। देखिए डैशबोर्ड के अंदर से भी और पाँव के अंदर से, और जैसे ना कोई चीज़ रगड़ रही हो, जब व्हील गाड़ी का घूम रहा है ना जैसे जैसे, तो ये आवाज़ गाड़ी के अंदर से ये देखें आ रही है। ठीक है जी, इसीलिए ठीक है जी, अब हमने करना क्या है कि गाड़ी अब कर लेनी है हमने जो इसका क्लच दबा के दोबारा न्यूट्रल। ठीक है, ये देखें अभी इसके अंदर से जो है वो आवाज़ आ रही है। और अब हमने जो है वो गाड़ी की हैंड ब्रेक डाउन कर ली है, गाड़ी बंद करके गाड़ी कर दी है जी न्यूट्रल। अब जो है वो इसका हम पीछे वाला व्हील जो है वो भी घुमा के देख रहे हैं, लेकिन उसके अंदर से जो है वो अब कोई भी गूंज नहीं आ रही। उसको हम हाथ की मदद से ही घुमा रहे हैं क्योंकि गाड़ी फ्रंट व्हील ड्राइव है। अब जो है वो जनाब हमने इसी तरीके से गाड़ी की लेफ़्ट साइड जो है वो पूरी ऊपर उठा लेनी है। इसका फ्रंट वाला और रियर वाला यानी आगे और पीछे वाला दोनों व्हील जो हैं वो टायर वो ज़मीन से हमने ऊपर उठा लेने हैं, जैसे हमने राइट साइड के किए थे। ठीक है जी, ये देखें ये व्हील ऊपर जा रहे हैं, ज़मीन से हमने ऊपर उठा लिया इनको। अब जो है वो दोबारा हमने फिर जनाब ये देखें ऊपर उठ गए। अब गाड़ी के अंदर हम आ गए हैं, तो गाड़ी के शीशे हमने कर लेने जनाब ऊपर, और गाड़ी जो है वो इसको हमने सेल्फ लगाने लाए, गाड़ी कर लेनी है स्टार्ट। और उसी तरीके से जो है ये देखिए गाड़ी स्टार्ट कर ली, हैंड ब्रेक गाड़ी की लगा लेनी है, क्लच दबा के जो है जनाब गाड़ी का हमने चौथा गियर लगा लेना है। और अब जो है वो दोबारा आवाज़ सुने। ठीक है जी, ये देखें जैसे कोई हवाई जहाज़ जैसे साथ साथ कुछ चीज़ एक अलहदा ही चल रही है ना, गूं की ऐसी आवाज़, अलहदा साथ आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा शोर। दूसरी साइड पे कम था, इस साइड पे ज़्यादा है कि जी यहाँ से डैशबोर्ड के करीब से और पाँव के अंदर से आवाज़ महसूस हो रही है, यहाँ से इस साइड से बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है। तो जैसे जैसे स्पीड बढ़ती है ना आवाज़ बढ़ती जाती है। देखें कि गूंज आपको वाज़ह सुनाई दे रही होगी। इस साइड पे बहुत ज़्यादा आवाज़ है, उस साइड पे कम थी, फ्रंट पे थी और कम थी, यहाँ से डैशबोर्ड के करीब से बहुत ज़्यादा महसूस हो रही है। तो अब जो है वो जनाब ये हमने फ्रंट की आवाज़ सुन ली, अब हमने गाड़ी को कर लेना है जनाब बंद। और पीछे वाली आवाज़ सुनी है वो भी बिल्कुल ठीक थी, फ्रंट वाली साइड पे मसला था। तो अब जो है वो जनाब हमने इसके फ्रंट वाले जो हैं वो हब खोल लिए हैं जिनके साथ व्हील लगा होता है। और अब ये आवाज़ सुने किस चीज़ की है। ठीक है जी, ये देखें ये गाड़ी का व्हील हब होता है। ठीक है जी, ये देखिए इसके अंदर बाकायदा प्ले भी है, लेफ़्ट वाला जो है वो उसके अंदर बहुत ज़्यादा प्ले भी और आवाज़ भी उसकी ज़्यादा है। लेकिन जो राइट वाली हब है उसके अंदर आवाज़ थोड़ी सी कम है। भाई को बताया है कि भाई एक साइड की बिल्कुल डेड है, बेरिंग जो है वो हब का बेरिंग जो है बेसिकली ये उसकी आवाज़ है। ये देखें ठीक है घुमाने से आती है, और हब के बेरिंग जो है वो इसके तब्दील करने पड़ेंगे। तो मैं आपको बेरिंग भी दिखा देता हूँ। भाई जो है वो खुद ही चेंज करवा के लेके आए, उन्हें बता दिया था हमने क्वालिटी कंपनी के किस तरह के आते हैं। तो ये वाले जो हैं वो पुराने बेरिंग इसके अंदर से निकले हैं, ये होते हैं बाल बेरिंग। जहाँ पे लोड कम और स्पीड ज़्यादा होती है वहाँ पे बाल बेरिंग यूज़ होते हैं। तो ये देखें ये हैं कोयो कंपनी के, थोड़ा सा मैं फोकस करके दिखाता हूँ अगर आपको नज़र आ सके तो ये देखें। ठीक है, ये कोयो लिखा हुआ है, ये देखें कोयो कंपनी के बेरिंग है, जेन्युइन बेरिंग मेड इन जापान। ये बड़े अच्छे बेरिंग होते हैं, जेन्युइन बेहतरीन चलते हैं। देखिए कोयो के निकले हैं पुराने, ये दो बेरिंग है, एक हब के अंदर एक बेरिंग होता है, काफ़ी चौड़ा और मोटा बेरिंग होता है। और ये वाले जो है इसके अंदर नए बेरिंग जो हैं वो लगे हुए हैं, ये भी जेन्युइन कोयो कंपनी के भाई लगवा के लेके आए हैं। ये तकरीबन कह रहे थे कि शायद 7,000 के करीब उन्हें मिले हैं दो बेरिंग, फ्रंट वाले जो हब बेरिंग है ये देखें ये भी कोयो के हैं, और ये लॉन्ग लाइफ चलते हैं, इनके अंदर जो है वो दोबारा मसला नहीं आता। तो सिर्फ ये दो बेरिंग हमने गाड़ी के चेंज किए थे, फ्रंट वाले फ्रंट व्हील हब बेरिंग चेंज किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो गाड़ी बिल्कुल स्मूथ हो गई है। गाड़ी के सिर्फ टायरों का बाहर हवा वगैरह का शोर आता है,
या इंजन का साउंड, इसके अलावा गाड़ी में कोई भी आवाज़ अल्हम्दुलिल्लाह नहीं रही। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।